बिग बॉस सीजन 13 के शुक्ला पर बिग बॉस सीजन 14 के शुक्ला ने बोला है, लेकिन ये रुबीना दिलेक शुक्ला नहीं बल्कि अभिनव शुक्ला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ज्योति नाहक और स्वागत कर रही हूं आप सभी का शुद्ध मनोरंजन में। बिग बॉस के घर के अंदर सीजन 14 में हमने सिद्धार्थ शुक्ला को सीनियर के रूप में देखा और स्टार्टिंग में हालांकि कई ऐसे जगह आए थे जहां पर रुबीना और सिद्धार्थ की भी कई बार ऐसे नोकझोंक हुई है मस्ती में, जहां रुबीना ने एक सैवेज डायलॉग मारा था, मेरे कॉन्ट्रैक्ट में एक शुक्ला को झेलना लिखा है, दूसरे को नहीं। और इस तरीके से बहुत मस्ती मजाक हुए और एक तरफ बॉस मैन और एक तरफ बॉस लेडी, इस तरीके से एक हमेशा जुगलबंदी लगी रहती थी दोनों की। बट अब मैं आपको बता दूं कि हाल ही में एक इंटरव्यू सेशन हुआ बॉलीवुड हंगामा के साथ। इंटरव्यू के दौरान अभिनव शुक्ला ने सिद्धार्थ शुक्ला को लेकर काफी कुछ कहा है। उनसे जब सवाल किया गया सिद्धार्थ के बारे में क्या कहेंगे, वैसे अगर बिग बॉस के घर के अंदर की मैं बात बताऊं तो सीजन 14 में हमने देखा था कि अभिनव शुक्ला और सिद्धार्थ शुक्ला के बीच कोई खास दोस्ती नहीं थी, लेकिन दुश्मनी भी नहीं थी, ये बात हम जानते हैं। एक बहुत म्यूचुअल और कोर्डियल रिलेशनशिप था दोनों का, दोनों एक दूसरे को काफी रिस्पेक्ट करते थे। जैसी एजाज और सिद्धार्थ के बीच की थी वैसे ही सिद्धार्थ शुक्ला और अभिनव शुक्ला के बीच की थी। उसके बाद जब सिद्धार्थ एक एपिसोड होस्ट करने आए थे बिग बॉस का, उस वक्त भी अभिनव शुक्ला के साथ उनकी काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग देखने को मिली। अभिनव को काफ़ी डिफेंड किया उन्होंने कि जो लोग अभिनव को बोरिंग कह रहे हैं, बोरिंग हो या जो भी मर्जी हो, लेकिन जनता देखना चाह रही है तो वो पहुंच गया है यहाँ पर, है ना, टॉप 6 तक या टॉप 7 तक, टॉप 8 तक तो वो पहुंच चुका है। तो इस तरीके से कुल मिलाकर काफ़ी सारी चीज़ें हुई हैं बिग बॉस के घर के अंदर, लेकिन कभी भी अभिनव शुक्ला ने कोई बुरी बात नहीं कही है सिद्धार्थ शुक्ला के लिए। लेकिन हाल ही में उन्होंने सिद्धार्थ शुक्ला के लिए कहा कि ये बहुत ज़्यादा अग्रेसिव इंसान है। जी, जब उनसे पूछा गया कि सिद्धार्थ शुक्ला के बारे में आप क्या कहेंगे, तो अभिनव कहते हैं वेरी अग्रेसिव बट वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग। देखिए, सिद्धार्थ शुक्ला के बारे में ये बात अब तक सभी जानते हैं, सो वही चीज़ अभिनव ने भी बोली। हालांकि उस इंटरव्यू के कमेंट सेक्शन पर हर कोई अभिनव की इस बात को सपोर्ट करा है, कुछ ऐसा सेक्शन है जो जरा सा ऑफेंड हो गया है, बट ये बात सच है, सभी जानते हैं सिद्धार्थ है अग्रेसिव। उन्होंने खुद भी इस चीज़ को माना है कि वो है अग्रेसिव। और कई बार जब उन्हें कोई चीज़ गलत लगती है, जो उनके कोस्टार्स भी कई बार कहते हैं कि अगर सिद्धार्थ को कुछ गलत लग गया है तो वो बहुत अग्रेसिव हो जाता है, अगर गलत है तो अग्रेसिव हो जाता है। अदरवाइज सिद्धार्थ का फन नेचर हमने देखा है, सिद्धार्थ का हर रूप, बचपने वाला, गुस्से वाला, जिद वाला, प्यार वाला, रोमांस वाला, हर किरदार, हर रूप हमने देखा है उनका। इमोशनल वाला, मम्मी जब आई थी घर के अंदर, सो हर किरदार हमने सिद्धार्थ का देखा है। बट अग्रेसिव है, ये भी उनके नेचर का एक पहलू ही है जो अभिनव शुक्ला ने बहुत बखूबी तरीके से बोला। और ये भी कहा कि ही इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग, जो कि हम सभी जानते हैं। बिग बॉस के घर के अंदर उन्हें कोई नहीं तोड़ पाया, कोई भी उन्हें हिट नहीं कर पाया मेंटल लेवल पर। सो कहीं ना कहीं सिद्धार्थ शुक्ला के बारे में अभिनव शुक्ला ने जो बातें बोली हैं वो बिल्कुल सही हैं। और आप इस पर क्या कुछ कहेंगे ज़रूर हमें बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि सिद्धार्थ की राय पर, सिद्धार्थ के पर्सपेक्टिव की राय जो अभिनव ने दी है वो आपको कैसी लगी।